यहाँ आकर पता चलता है कि पानी कितनी जोरों से बह रहा है। कुछ साल पहले कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर आए थे बेलीज के इन जंगलों में एक फील्ड ट्रिप के लिए, और वो इस तरह के वाटरफॉल के पास पहुंचे और उनमें से एक जो किनारे पर खड़ा था उसका पैर फिसला और वो पानी में गिर गया। एक दोस्त ने उसे पकड़ने की कोशिश की, वो भी पानी में गिर गया और वो दोनों मारे गए। इसीलिए इस पानी की जानलेवा ताकत को कम समझने की गलती कभी मत कीजिएगा। कोई और जगह होती तो मैं यहाँ से छलांग लगा